Welcome class. Today I am going to deliver lecture on mitosis. कि mitosis क्या होता है? हम देखेंगे कि mitosis क्या होता है. देखिए, cell में तीन प्रकार के division होते हैं. Mitosis कि mitosis क्या होता है? Actually mitosis सबसे पहली बात, the first thing about the mitosis, it's occur inside these somatic cells. All cell of the body is made up by the somatic cell except the sexual organ cell and sex cell. These are show the germline division. This is the meiosis. Somatic cells मतलब ऐसे cell हमारी पूरी body जो है वो somatic cell division से somatic cell से बनी है और इनमें होने वाले division को हम कहते हैं somatic cell division और वो होता है mitosis. Let's see. ये सेल साइकिल है. पहली होती है G1 फेज, देन S फेज एंड देन G2 फेज. S फेज और G2 फेज, ये इनको सबको कहा जाता है इंटरफेज. दिस इज यहां से लेके ये जो आपको यहां तक के बड़े वाला हिस्सा दिख रहा है ये है इंटरफेज. Interface. And so simply we can say that interface. Interface including G1, S phase and G2 phase. In some case, cell going inside the G0 phase. यहाँ पे cell permanent हो जाते हैं. लेकिन कहीं damage हो गया, कहीं कट गया, तो cell G0 phase से G1 में फिर से आते हैं. Why? For what? For dividation. क्यों आते हैं ये? For dividation. और ये जो आपको जो खाली जगह दिख रही बड़ी जगह, इसे कहते हैं हम M फेज या माइटोटिक फेज. दिस इज द M फेज और माइटोटिक फेज. M फेज में हम देखते हैं प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज एंड टेलोफेज. प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज एंड टेलोफेज, दैट इज अ प्रोफेज. और ये होता है उसके बाद मेटाफेज. Then, prophase, metaphase, उसके बाद anaphase, then last one is a telophase. देखिए prophase, metaphase, anaphase, telophase, ये आते हैं. M phase को दो टाइप, दो इसमें दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है. एक होता है cytokinesis और दूसरा होता है कैरियोकाइनेसिस. दिस इज अ कैरियोकाइनेसिस, मींस साइटोकाइनेसिस, सॉरी कैरियोकाइनेसिस यहां होना चाहिए एंड साइटोकाइनेसिस यहां होना चाहिए. कैरियोकाइनेसिस डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस. प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज, ये सब आते हैं कैरियोकाइनेसिस में. कैरियोकाइनेसिस. और ये जो आपको दिख रही खाली जगह है, दिस इज अ पार्ट ऑफ cytokinesis. Cytokinesis means division of cytoplasm. M phase या mitotic phase में दो हिस्से हैं, एक karyokinesis और दूसरा, पहला है karyokinesis और दूसरा है cytokinesis. Karyokinesis में चार पार्ट है, prophase, metaphase, anaphase, telophase, फिर cytokinesis. यहाँ पे cell divide हो जाएगा, cytoplasm divide हो जाएगी, and then G1 या G0. Let's see what happens. सबसे पहले G1, देखिए G1 में क्या होता है. सबसे पहले हम देखते हैं G1. When cell come inside the G1, it's known as a synthetic phase or synthesis phase. Here the cell synthesis enzymes. Here the cell synthesis enzymes. Where they get cell synthesis here? Enzymes, ATP, here cell also synthesis. I'm extremely apologize about this. Enzymes, here the cell synthesis in G1 phase, enzymes, ATP, lot of energy molecule here synthesized in G1 phase.
in G1 phase of mitosis division. Then cell enter into the G2 phase. What happened? Let's see. Jab cell G2 phase mein aata hai, this is known as a synthesis phase, S phase. Sorry, G2 nahi, S phase. Pehle hum aaye G1 mein, then S phase. It is known as a synthesis phase. Synthesis phase mein yahan pe cell tayar karega histone. Here the synthesis of histone as well as the replication of DNA. Replication मतलब एक यहाँ पर DNA double हो जाएंगे, nucleus double in size, nucleus की जो length है वो बढ़ जाएगी, nucleus double in size. Then cell enter into G2 phase. देखिए G2 में क्या होता है. When cell enter into the G2 phase, it is known as a pre-mitotic phase. It's known as a pre-mitotic phase. इसके बाद इसे pre-mitotic phase इसलिए क्या कहा गया है क्योंकि इसके बाद सेल डिवीजन जो है वो माइटोटिक फेस में आता है, इसलिए ये पहले आता है, इसलिए इसको बोला गया प्री माइटोटिक सेल. समझिए प्री माइटोटिक सेल. देखिए क्या होता है यहाँ पे सेंट्रियोल और सेंट्रीजोम डुप्लीकेट होता है, डबल इन फॉर्म होता है. यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल डबल है, स्पिंडल फाइबर और ट्यूबुलिन प्रोटीन तैयार होता है. यहाँ पे स्पिंडल फाइबर प्रोटीन प्लस ट्यूबुलिन प्रोटीन तैयार होता है. यहाँ पे आरएनए सिंथेसिस होता है, लॉट ऑफ अमाउंट ऑफ आरएनए हियर द सिंथेसिस. देन सेल इंटर इनटू द प्रोफेस. उसके बाद सेल इंटर करेगा प्रोफेस में. लेट्स सी प्रोफेस में क्या होता है. Let's see the prophase of mitosis. अगर हम बात करें prophase, अगर हम mitosis के prophase की अगर बात करते हैं तो इसमें दो prophase है. एक होता है early prophase and then second is a late prophase. Early and late prophase. अर्ली प्रोफेस में जब न्यूक्लियस आता है, एट दैट टाइम द क्रोमोसोम बिकेम शॉर्टर थिक एंड कंडेंस. क्रोमैटिन, यहाँ क्रोमोसोम नहीं कहा गया, यहाँ पे क्रोमैटिन बिकेम शॉर्ट थिक एंड कंडेंस. जब ये अर्ली से लेट प्रोफेस में जाता है, यहाँ पे न्यूक्लियोरस भी है, न्यूक्लियस भी है, यहाँ पे न्यूक्लियस और न्यूक्लियोरस स्टार्ट टू डिसअपियर और न्यूक्लियोरस भी स्टार्ट टू डिसअपियर और यहाँ पे क्रोमोसोम फॉर्म होना शुरू हो जाता है. फिर तक क्रोमोसोम गेट फॉर्म इन मोनोमेट फॉर्म. यहाँ पे मोनोमेट फॉर्म में क्रोमेटिन कंडेंस हुआ, यहाँ पे आएगा डाइमेट, यानी यहाँ पे सिस्टीन क्रोमेटिन बन. न्यूक्लियस डिसअपियर, यहाँ पे न्यूक्लियर डिसअपियर. देन प्रोफेस के बाद इसके बाद आता है मेटाफेस. मेटाफेस में जो क्रोमोसोम बने हैं, ये क्रोमोसोम सेंटर में आते हैं सेल. दिस कम इनसाइड द सेंटर ऑफ सेल. और एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो क्रोमोसोम है इनके अंदर सेंट्रोमियर फॉर्म होता है प्रोफेस के अंदर, और ये सेंट्रोमियर से क्रोमेटाइड्स सिस्टर क्रोमेटिड्स जुड़े होते हैं. मेटाफेस के अंदर क्या होता है, क्रोमोसोम एक प्लेट में जुड़ जाते हैं, इक्वेटोरी प्लेट जिसे कहते हैं. फॉर एग्जांपल हियर द थ्री क्रोमोसोम सेल के सेंटर में आ जाते हैं. रिमेंबर, अगर आपको न्यूक्लियस देखना है तो वो इंटरफेस में दिखेगा, अगर आपको क्रोमोसोम देखना है तो वो मेटाफेस में बेटर दिखेगा. फिर द स्पिंडल फाइबर इज फॉर्म. देखिए क्या हुआ, प्रोफेस में हमने दो देखा, अर्ली प्रोफेस लेट प्रोफेस. अर्ली प्रोफेस में ये हुआ स्पिंडल फाइबर फॉर्म हो गए, और लेट प्रोफेस में क्या हुआ, स्पिंडल फाइबर जो फॉर्म हो गए वो एक दूसरे के पोल पे चले गए. मेटाफेस में क्या हो गया, जब सेल मेटाफेस में आया, माइटोसिस की जब सेल मेटाफेस में आया तो क्रोमोसोम एक इक्वेटोरी प्लेट पे डिवाइड अरेंज हो गए, जिसको स्पिंडल फाइबर से बांध दिया गया. यह स्पिंडल फाइबर एक स्पेसिफिक प्रोटीन होता है, यहाँ पे सेंट्रोमियर पे, उसका नाम है काइनेटोचोर.
काई नहीं सॉरी यहां लिखता हूं मैं काई नहीं टू शुक ये प्रोटीन एज एक्ट लाइक एज अ हुक फॉर एग्जांपल दिस इज एन क्रोमोसोम व्हिच कंटेन काइनेटोचोर एंड हियर द स्पिंडल फाइबर इज बाउंड मेटाफेज के बाद सेल गोस टू द इनसाइड द एनाफेज देखिए क्या होता है एनाफेज सेल गोस इनसाइड द एनाफेज एंड द सेंट्रोमियर गोस टू ब्रेक डाउन यहां पे क्या होता है कि ये जो सेंट्रोमियर है ये ब्रेक डाउन होता है और क्रोमोसोम गोस टू पोल सिस्टर क्रोमेट ये जो सिस्टर क्रोमेटिन है ये पोल की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं क्योंकि सेंट्रोमियर यहां पे ब्रेक हो गया और क्रोमोसोम गोस टू द पोल फॉर एग्जांपल दिस इज अ पोल एंड दिस इज आल्सो अ पोल क्रोमोसोम गोस टू द पोल क्रोमोसोम पोल की तरफ जाना शुरू हो जाते इनसाइड द एनाफेज अगर हम एनाफेज की बात करें तो ये जो स्पिंडल फाइबर है ये छोटे होना शुरू हो जाते हैं और जो क्रोमोसोम कुछ इस तरह से था जहां पे सेंट्रोमियर ये 1 2 3 4 दो क्रोमैटिड पकड़ते हैं हम इसे ये सेंट्रोमियर जो ये बीच का पार्ट टूट गया और स्पिंडल फाइबर ने इसको खींच लिया समझ में आया लेट्स सी व्हाट हैपन इनसाइड द टेलोफेज जब सेल टेलोफेज में आता है तो ये जो सेल है यहां पे क्लीवेज फॉर दिखाता है रिमेंबर इन केस ऑफ प्लांट सेल इन केस ऑफ एनिमल सेल सॉरी इन केस ऑफ एनिमल सेल अगर ये अगर प्लांट सेल हुआ तो यहां पे इक्वेटोरी प्लेट डेवलप होगी एक प्लेट डेवलप होगी अगर प्लांट सेल है तो वो भी बीच में से होती है यहां पे साथ ही साथ स्पिंडल फाइबर गोस टू डिसअपीयर इन केस ऑफ टेलोफेज जब सेल टेलोफेज में आता है तो स्पिंडल फाइबर डिवाइड डिसअपीयर होते हैं क्रोमोसोम फिर से क्रोमैटिड का फॉर्म लेते हैं क्रोमोसोम डिसअपीयर इन फॉर्म ऑफ क्रोमैटिन जो कि थिन थिन होते हैं और डिहाइड्रेट होते हैं न्यूक्लियस अपीयर होना शुरू हो जाता है यहां पे न्यूक्लियस ड्रा इनसाइड रेड कलर से न्यूक्लियस फिर से अपीयर होना शुरू हो जाता है दोनों भी सेल में न्यूक्लियस अपीयर होना शुरू हो जाता है साथ ही साथ इनके टेलोफेज न्यूक्लियोलस भी यहां पे एक्ट हो जाएगा इन केस ऑफ टेलोफेज न्यूक्लियस आल्सो हियर अपीयर न्यूक्लियस आल्सो अपीयर हियर और साथ ही साथ एंड देन टेलोफेज के बाद सेल गोस इनसाइड द साइटोकाइनेसिस साइटोकाइनेसिस में यहां पे दो सेल डिवाइड होते हैं वाया फॉर्मिंग अ डिफरेंट सेल मेम्ब्रेन हियर द फॉर्मेशन ऑफ सेल मेम्ब्रेन टेक प्लेस एंड सेल गोस टू द डिवाइडेशन रिमेंबर माइटोसिस One cell divide inside the two cell. Remember the what about the meiosis? One cell divide inside the four cell. This is all about the mitosis. This is known as a somatic cell division. I hope आपको ये मदद करेगा. Thank you.